The Black Aeroplane by Frederick Forsyth। तो हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल क्लास 10th इंग्लिश स्टडी पे। तो आशा करता हूँ कि आप सेफ़ और खुश होंगे। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करने वाले हैं सेकंड पार्ट 2 स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग का जो है सेकंड स्टोरी कह सकते हैं, द ब्लैक एरोप्लेन। और ये कुछ ऐसे स्टार्ट होती है। द मून वॉज कमिंग अप इन द ईस्ट। अब जो मून है मतलब अभी पूरी तरीके से सुबह नहीं, वो ईस्ट डायरेक्शन में आ रहा था बिहाइंड मी, मतलब जो नरेटर है उनके पीछे था मून। एंड द स्टार्स वर शाइनिंग इन द क्लियर स्काई अबव मी। और जो स्टार्स हैं मतलब जो सितारे हैं वो शाइन कर रहे थे क्लियर स्काई में, मतलब स्काई बिल्कुल क्लियर था, साफ था, कोई क्लाउड्स वगैरह नहीं थे। देयर वॉजंट अ क्लाउड इन द स्काई, एक भी क्लाउड स्काई पर नहीं था। आई वॉज हैप्पी टू बी अलोन हाई अप अबव द स्लीपिंग कंट्री साइड। वो बहुत खुश थे क्योंकि कंट्री साइड के ऊपर थे, क्योंकि प्लेन में ट्रैवल कर रहे थे। आई वॉज फ्लाइंग माई ओल्ड डकोटा एरोप्लेन। वो किस एरोप्लेन में ट्रैवल कर रहे थे? ओल्ड डकोटा एरोप्लेन ओवर फ्रांस बैक टू इंग्लैंड। वो फ्रांस से कहाँ जा रहे थे? वापस इंग्लैंड की तरफ जा रहे थे। आई वॉज ड्रीमिंग ऑफ माई हॉलीडे। वो क्या चीज़ ड्रीम कर आई वॉज ड्रीमिंग ऑफ माई हॉलीडे। वो एक हॉलीडे ड्रीम कर रहे थे। उन्हें क्या चाहिए था? एक हॉलीडे चाहिए था। एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू बीइंग विद माई फैमिली। और वो किसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते थे? अपने फैमिली के साथ। आई लुक्ड एट माई वॉच। फिर उन्होंने अपनी वॉच की तरफ देखा। 1:30 इन द मॉर्निंग। 1:30 हो चुके थे। मॉर्निंग मतलब नेक्स्ट डे स्टार्ट हो चुका था। आई शुड कॉल पेरिस कंट्रोल सून। उन्होंने सोचा कि मुझे पेरिस कंट्रोल को कॉल करना चाहिए। आई थॉट, उन्होंने सोचा, एज आई लुक डाउन पास द नोज ऑफ द एरोप्लेन। जैसे मैंने देखा, आई सॉ द लाइट्स ऑफ अ बिग सिटी इन फ्रंट ऑफ मी। जैसे मैंने एरोप्लेन के सामने, मतलब सामने वाले जो विंडो होती है उससे देखा, तो मैंने देखा लाइट्स चमक रही थी किसकी? बिग सिटी की। उनके सामने एक बड़ी सिटी दिखाई दे रही थी उन्हें। आई स्विच्ड ऑन द रेडियो एंड सेड। मैंने रेडियो को स्विच ऑन करा और कहा, पेरिस कंट्रोल डकोटा DS-088। ये उनके प्लेन का नाम है। कैन यू हेयर मी? क्या आप मुझे सुन सकते हैं? आई एम ऑन माई वे टू इंग्लैंड। मैं कहाँ जा रहा हूँ? इंग्लैंड जा रहा हूँ। ओवर। तो फिर उन्होंने यहाँ पे अपनी बात खत्म करी। द वॉइस फ्रॉम द रेडियो आंसर्ड मी इमीडिएटली। फिर रेडियो ने वापस उनका जवाब दिया। DS-088, आई कैन हेयर यू। मैं आपको सुन सकता हूँ। यू आउट टू टर्न 12 डिग्रीज वेस्ट नाउ। तो उन्होंने डिग्रीज में डायरेक्शन बताया कि आप 12 डिग्रीज वेस्ट की तरफ चलिए, टुवर्ड्स इंग्लैंड। आई विल बी इन टाइम फॉर ब्रेकफास्ट। तो फिर उन्होंने सोचा कि जब ब्रेकफास्ट हो रहा होगा तो मैं उससे पहले पहुंच जाऊंगा। आई थॉट अ गुड बिग इंग्लिश ब्रेकफास्ट। उन्हें एक बड़ा इंग्लिश ब्रेकफास्ट चाहिए था। एवरीथिंग वॉज गोइंग वेल। सब कुछ ठीक जा रहा था। इट वॉज एन ईजी फ्लाइट। बहुत ही आसान फ्लाइट थी। पेरिस वॉज अबाउट 150 किलोमीटर्स बिहाइंड मी व्हेन आई सॉ क्लाउड्स। जब उन्होंने बादल देखे तो पेरिस से वो कितना आगे आ चुके थे? 150 किलोमीटर्स पेरिस से आगे आ चुके थे। स्टॉर्म क्लाउड्स, दे वर ह्यूज। बहुत बड़े स्टॉर्म क्लाउड्स थे। They looked like black mountains standing in front of me across the sky. उन्हें कैसे लग रहे थे? जैसे उनके सामने काले पहाड़ खड़े हों। Across the sky मतलब उनके सामने। I knew I could not fly up and over them. उसे पता था कि वो उनके ऊपर से नहीं जा सकते। क्यों ऊपर से नहीं जा सकते? I did not have enough fuel to fly around them to the north or south. और वो ऐसा भी नहीं कर सकते थे कि वो उसके ऊपर से चल जाए या फिर वो उसके घूम के इधर से चले जाए, क्योंकि वो बहुत बड़े क्लाउड्स थे और उतना घूमने से उनका उतना फ्यूल भी नहीं था उनके पास। आई आउट टू गो बैक टू पेरिस। उन्होंने सोचा कि मुझे पेरिस वापस जाना चाहिए। आई थॉट बट आई वॉन्टेड टू गेट होम। लेकिन मुझे घर पहुंचना चाहिए। आई वॉन्टेड दैट ब्रेकफास्ट। मुझे वो ब्रेकफास्ट चाहिए था। आई टेक द रिस्क। उन्होंने सोचा कि मुझे रिस्क लेना चाहिए। आई थॉट एंड फ्लू दैट ओल्ड डकोटा स्ट्रेट इनटू द स्टॉर्म। और सीधा वो स्टॉर्म में चले गए। सीधा वो जो क्लाउड्स था उनके अंदर उन्होंने अपना प्लेन मूव किया। इनसाइड द क्लाउड्स, क्लाउड्स के अंदर एवरीथिंग वॉज सडनली ब्लैक। सब कुछ ब्लैक हो गया क्योंकि ब्लैक स्टॉर्म क्लाउड्स थे। इट वॉज इम्पॉसिबल टू सी एनीथिंग आउटसाइड द एरोप्लेन। और एरोप्लेन के बाहर कुछ भी देखना इम्पॉसिबल हो चुका था। ब्लैक, चारों तरफ आपको ब्लैक ही दिखाई दे रहा था। द ओल्ड एरोप्लेन जम्प्ड एंड ट्विस्टेड इन द एयर। कभी वो एरोप्लेन जंप कर रहा था, कभी ट्विस्ट, कभी घूम जा रहा था, क्योंकि वो पुराना भी था और वो स्टॉर्म क्लाउड में घुसे थे। तूफानी बादल जिसे कह सकते हैं। आई लुक्ड एट द कंपस। और उन्होंने फिर कंपस की ओर देखा। आई कुडेंट बिलीव। वो बिलीव नहीं कर पा रहे थे। आई कुडेंट बिलीव माई आईज। वो जो उन्होंने अपनी आंखों से देखा वो बिलीव नहीं कर पा रहे थे। द कंपस वॉज टर्निंग राउंड एंड राउंड। जो कंपस है उसकी नीडल जो है वो गोल गोल घूमी जा रही थी। इट वॉज डेड। वो खराब हो चुका था। इट वुड नॉट वर्क। वो काम नहीं कर रहा था। द अदर इंस्ट्रूमेंट्स वर सडनली डेड टू। बाकी इंस्ट्रूमेंट भी डेड हो गए, मतलब सब खत्म हो गया।
आई ट्राइड द रेडियो, फिर उन्होंने रेडियो से पेरिस कंट्रोल को इसके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश करी। पेरिस कंट्रोल कैन यू हियर मी, पेरिस कंट्रोल क्या आप मुझे सुन सकते हैं? देयर वाज नो आंसर, कोई जवाब नहीं था उनको। द रेडियो वाज डेड टू, रेडियो भी खराब हो चुका था। आई हैड नो रेडियो, अब उनके पास ना तो कोई रेडियो था ना तो कोई कंपस था। एंड आई कुड नॉट सी वेयर आई वाज, और वो ये भी नहीं देख सकते थे कि वो अभी है कहाँ पर। आई वॉज लॉस्ट इन द स्टॉर्म, वो स्टॉर्म में खो चुके थे। देन इन द ब्लैक क्लाउड्स क्वाइट नियर मी, तब उनके पास जो ब्लैक क्लाउड्स हैं पास ही मतलब उनके, आई सॉ अनदर एरोप्लेन, उन्होंने एक दूसरा एरोप्लेन देखा। इट हैड नो लाइट ऑन इट्स विंग्स, उसके विंग्स पर कोई लाइट नहीं थी उस दूसरे एरोप्लेन की। बट आई कुड सी इट फ्लाइंग नेक्स्ट टू मी थ्रू द स्टॉर्म, लेकिन स्टॉर्म में वो इतना देख पा रहे थे यहाँ पे कि वो एरोप्लेन उनके आसपास ही है। कहाँ? स्टॉर्म क्लाउड्स के अंदर। आई कुड सी द पायलट्स फेस, और वो पायलट की फेस को भी देख पा रहे थे। टर्न टूवर्ड्स मी, वो पायलट का जो फेस है वो उनकी तरफ टर्न हुआ था, उनकी तरफ घुमा हुआ था उनका फेस। आई वॉज वेरी ग्लैड टू सी अनदर पर्सन, और वो बहुत मतलब उन्होंने राहत की सांस ली जब उन्होंने दूसरा आदमी देखा अपने साथ। ही लिफ्टेड वन हैंड एंड वेव्ड, उन्होंने एक हाथ उठाया, दूसरे जो ब्लैक एरोप्लेन के पायलट थे उन्होंने एक हाथ उठाया और उन्हें वेव किया। फॉलो मी, ऐसा लग ही वॉज सेइंग फॉलो मी, वो उन्हें क्या कह रहे थे ब्लैक एरोप्लेन के पायलट कि मुझे फॉलो करो। ही नोज दैट आई एम लॉस्ट, उन्हें पता चल गया था कि जो नरेटर हैं वो खो चुके हैं। आई थॉट, उन्होंने ऐसा सोचा। ही इज ट्राइंग टू हेल्प मी, उन्हें लगा कि वो मेरी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। ही टर्न्ड हिज एरोप्लेन स्लोली टू द नॉर्थ, उन्होंने भी जो ब्लैक एरोप्लेन के पायलट हैं उन्होंने स्लोली अपना एरोप्लेन नॉर्थ की तरफ टर्न किया ताकि उनके सामने आ जाए। इन फ्रंट ऑफ माई डकोटा सो दैट इट वुड बी ईजियर फॉर मी टू फॉलो हिम, ताकि इनके लिए जो नरेटर है उनके लिए आसान पड़े उनको फॉलो करना। नरेटर पीछे और ब्लैक एरोप्लेन के पायलट आगे। आई वॉज वेरी हैप्पी टू गो बिहाइंड द स्ट्रेंज एरोप्लेन लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड, जैसे एक ओबीडियंट बच्चा होता है, मतलब जो बात सुनता है वैसा बच्चा होता है, और जो अपने पेरेंट्स या टीचर्स को फॉलो करता है वैसे ही उन्हें भी फील हो रहा था जो जो ब्लैक एरोप्लेन को फॉलो करते हुए। आफ्टर हाफ एन आवर के बाद, आधे घंटे के बाद, द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन वॉज स्टिल देयर इन फ्रंट ऑफ मी इन द क्लाउड्स, वो स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन जो अजीब अचानक से आ गया था ब्लैक एरोप्लेन, वो अभी भी उनके सामने था। Now there was only enough fuel in the old Dakota last tank to fly for 5 or 10 minutes. अब खाली वो 5 से 10 मिनट तक की उड़ने लायक फ्यूल उनके पास बाकी था। I was starting to feel frightened again. अब उन्हें वापस डर लगना शुरू किया। But then he started to go down. लेकिन तभी जो डकोटा एरोप्लेन के पायलट हैं वो ब्लैक एरोप्लेन के पायलट हैं वो नीचे जाना शुरू कर दिया। एंड आई फॉलो थ्रू द स्टॉर्म, और इन्होंने भी नीचे की तरफ जाके फॉलो करना शुरू किया। सडनली आई केम आउट ऑफ द क्लाउड्स, अचानक मैं क्लाउड से बाहर आ गया। एंड सॉ 2 लॉन्ग स्ट्रेट लाइन्स ऑफ लाइट्स इन फ्रंट ऑफ मी, उन्होंने 2 लंबी स्ट्रेट लाइन्स देखी, किसकी? लाइट की, ऐसे एक तरफ इधर एक तरफ इधर। इट वॉज अ रनवे, वो एक रनवे था। एन एयरपोर्ट, आई वॉज सेफ, उन्होंने फिर ये देख लिया कि वो एक रनवे पर पहुंच चुके थे और वो सेफ थे। आई टर्न टू लुक फॉर माई फ्रेंड इन द ब्लैक एरोप्लेन, फिर उन्होंने किसकी तरफ देखने को सोचा कि वो ब्लैक एरोप्लेन का है। बट द स्काई वॉज एम्प्टी, लेकिन वो स्काई खाली था। देयर वॉज नथिंग देयर, उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दिया। द ब्लैक एरोप्लेन वॉज गॉन, जो ब्लैक एरोप्लेन वो था वो जा चुका था। आई कुड नॉट सी इट एनीवेयर, वो उसे कहीं भी नहीं देख पा रहे थे। कौन? डकोटा एरोप्लेन के पायलट जो कि नरेटर हैं। आई लैंडेड एंड वॉज नॉट सॉरी टू वॉक अवे फ्रॉम द ओल्ड डकोटा नियर द कंट्रोल टावर, जैसे वो लैंड हुए और वो बिल्कुल भी सॉरी फील नहीं कर रहे थे उस प्लेन से दूर जाते। क्यों? क्योंकि उस प्लेन की वजह से बहुत मुश्किल में फंसे थे। आई वेंट एंड आस्क्ड अ वुमेन इन द कंट्रोल सेंटर, वो कंट्रोल सेंटर में गए और उन्होंने एक वुमेन से पूछा वेयर आई वॉज एंड हु द अदर पायलट वॉज, उन्होंने ये पूछना सोचा कि मैं कहाँ था और दूसरा पायलट जो था मेरे साथ स्टॉर्म में फंसा हुआ वो कहाँ है अब। आई वॉन्टेड टू से थैंक यू, मैंने शुक्रिया अदा कहना चाहता था। शी लुक्ड एट मी वेरी स्ट्रेंजली, उन्होंने मेरे तरफ बहुत ही स्ट्रेंजली देखा, बहुत ही अजीब वे में देखा। एंड देन लाफ्ड, और फिर वो हंसने लगी। अनदर एरोप्लेन, उन्होंने ऐसे बोला कि जैसे वहाँ पे कोई एरोप्लेन था ही नहीं। अप देयर इन द स्टॉर्म, नो अदर एरोप्लेन्स वर फ्लाइंग टुनाइट, उन वुमेन ने क्या कहा जो कंट्रोल सेंटर पे बैठी थी कि कोई भी और एरोप्लेन आज फ्लाई नहीं कर रहा था। योर्स वॉज द ओनली वन आई कुड सी ऑन द रेडार पे, योर्स वॉज द ओनली वन आई कुड सी इन द रेडार, जो रेडार है उसके ऊपर आप ही का एरोप्लेन मैं देख सकती थी। सो हु हेल्प मी टू अराइव देयर सेफली विदाउट कंपस और अ रेडियो एंड विदाउट एनी मोर फ्यूल इन माई टैंक, हु वॉज द पायलट ऑन द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन फ्लाइंग इन द स्टॉर्म विदाउट लाइट्स। तो उन्होंने लास्ट में क्या क्वेश्चन पूछा, तो फिर कौन था जिसने मेरी मदद करी यहाँ सेफली पहुंचने में, बिना किसी कंपास के, बिना किसी रेडियो के और बिना फ्यूल बचे हुए, उनका फ्यूल टैंक भी खत्म होने वाला था। हु वॉज द पायलट, कौन था वो पायलट जो उस स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन को चला रहा था, फ्लाइंग इन द स्टॉर्म, फ्लाई कर रहा था विदाउट लाइट्स, बिना लाइट्स के एक ब्लैक एरोप्लेन दिखाई दिया। तो ये एक मिस्ट्री रह गई।
तो आज के लिए इतना ही।